यो व्हाट्स अप गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। ये वाली वीडियो पिछली वीडियो की तरह ही होने वाली है। ये वाली वीडियो अनबॉक्सिंग की होने वाली है, जिसमें हम अनबॉक्स करेंगे आज बोट के ईयरफोन। तो चलिए शुरू करते हैं। Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah. तो गाइस, ये है बोट का सुपर एक्स्ट्रा बेस। तो इसमें नीचे से सुपर एक्स्ट्रा बेस आपको मिल जाएगा। 1 बटन माइक्रोफोन है, मतलब कि एक बटन दबाने पे आपका माइक्रोफोन हो जाएगा। फ्लैट टैंगल फ्री केबल, मतलब कि आप केबल मुड़ जाती है ना, वो हो जाएगा। और हैंड फ्री पिकअप एंड आप देख सकते हैं। ऐसा कुछ निकलता है, मैंने ये पहले ही खोल हुआ था इसलिए फिर से रखा। तो ऐसा आपको मिलेगा। आपको सबसे पहले ईयरफोन अपने दिखने को मिल जाएंगे। इसको साइड में रखते हैं। आपके ईयरफोन डिसेंट ईयरफोन है, अगर आप सॉन्ग सुनने के लिए या गेमिंग के लिए लें। और इसका कलर मैंने ग्रीन मंगाया, बहुत सारे कलर्स हैं। और ये इसका डिसेंट प्राइस है। ये आपको टोटल 500 के बीच में मिल जाएगा, जो बहुत ही सही प्राइस है इस टाइप के ईयरफोन के हिसाब से। और इसमें ऑक्स स्लॉट 3.5 mm जैक है, और वो गोल्ड प्लेटेड है। और इसके साथ हमको 1 ईयर की वारंटी भी मिल जाती है। जी हाँ गाइस, 500 रुपीज़ में 1 ईयर की वारंटी बहुत सही है। और इसका जैक आप देख सकते हैं, लेकिन ये गोल्ड प्लेटेड है, लेकिन ये पीसी नहीं लगता। और इसके साथ एक और चीज़ होती है, बहुत सारे ईयरबड्स मिल जाते हैं। ज़्यादातर जो भी मैंने देखा है 500 रुपीज़ के रेंज में इतना सब कुछ नहीं मिलता। और गाइस, इसमें बहुत सारे ईयरबड्स मिल जाते हैं। अगर आपको 2020 में खरीदना है तो ये हाईली रिकमेंडेड है तरफ से। कानों में भी बहुत अच्छे से होता है, और डिसेंट हेडफोन ईयरफोन है। तो गाइस, मेरा फाइनल रिव्यू है कि अच्छा है। अगर आपके पास ज़्यादा है पैसे, मतलब कि 500 से ज़्यादा, तो आप एक हेडसेट के लिए जाएं। अगर आपके पास कम है तो 500 में ये आपको सबसे बेस्ट मिलेगा। 1 ईयर लाइफ टाइम वारंटी। तो गाइस, आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके साथ सायोनारा।